एक बार कृष्ण और गणेश मिलकर एक बम्बू का हवाई जहाज बनाते हैं। कुछ घंटों की मेहनत के बाद हवाई जहाज बनकर तैयार हो जाता है। तो गणेश और कृष्ण महादेव को बुलाने चले जाते हैं और महादेव को बुला लाते हैं। फिर तीनों हवाई जहाज में बैठकर आसमान की सैर करते हैं। तभी अचानक से हवाई जहाज में कुछ खराबी आ जाने से वे गिरने लगते हैं, लेकिन तभी महादेव दोनों को गिरने से बचा लेते हैं। महादेव के लिए लाइक, सब्सक्राइब तो बनता है।